बंदर और खरगोश की कहानी। एक बहुत बड़ा जंगल था। उस जंगल में बंदर और खरगोश अच्छे दोस्त थे और वो दोनों हमेशा साथ में रहते थे। वे साथ साथ खाते थे और खेलते थे। एक दिन जब दोनों खेल रहे थे तभी जंगल में एक शिकारी आया। सभी बड़े बड़े जानवर इधर उधर भागने लगे। जब बंदर और खरगोश ने जानवरों को डर कर भागते हुए देखा तो वो भी डर गए। और फिर बंदर ने लोमड़ी से पूछा, अरे लोमड़ी, क्या हुआ? ये सारे जंगल के जानवर भागकर कहाँ जा रहे हैं? लोमड़ी, अरे भाई, जान बचाना चाहते हो तो भाग जाओ। जंगल में शिकारी आया है, किसी को नहीं छोड़ेगा। तुम दोनों भी भागो, पकड़े गए तो कचुम्बर बना देंगे। इतना कहकर लोमड़ी वहां से चली गई। यह सुनकर बंदर और खरगोश बहुत डर गए और दोनों भागने लगे। भागते भागते सुबह से शाम हो गई और दोनों जंगल से बहुत दूर निकल आए। अचानक बंदर ने खरगोश से कहा, मित्र, हम जंगल से बहुत दूर आ गए हैं। अब मैं भी थक गया हूँ। खरगोश, हाँ दोस्त, तुम सही कह रहे हो। मुझे बहुत प्यास लग रही है। हाँ, आप सही कह रही हैं। मैं भी पानी पीना चाहता हूँ। चलो पानी ढूंढते हैं। बंदर और खरगोश दोनों पानी की तलाश में निकल पड़े। काफी देर तक ढूंढने के बाद दोनों को एक मटका मिला और वो मटके में बहुत कम पानी था। जब बंदर और खरगोश ने देखा कि पानी बहुत कम है तो दोनों झिझक गए। बंदर, यार तुम पानी पियो, मुझे इतनी प्यास नहीं है। तुम्हें बहुत प्यास लग रही थी। बंदर की बात सुनकर उसका मित्र खरगोश बोला, खरगोश, नहीं, तुम्हें बहुत प्यास लग रही थी और तुम बहुत ऊंचे ऊंचे छलांग लगा रहे थे, तो तुम बहुत थक गए होंगे। मैं ठीक हूँ, तुम यह पानी पी लो। बंदर, नहीं दोस्त, तुम्हें पानी ज्यादा चाहिए, तुम थोड़े छोटे हो। खरगोश, नहीं दोस्त, मैं ठीक हूँ, तुम यह पानी पी लो। इन दोनों की बहस देखकर हाथी मुस्कुराया और बंदर और खरगोश के पास आकर पूछा, क्या हुआ? तुम दोनों यह पानी क्यों नहीं पी रहे हो? बंदर, हाथी भैया, मेरे मित्र खरगोश को बहुत प्यास लग रही है। उसके लिए वह पानी पीना ज्यादा जरूरी है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि तुम ये पानी पी लो। बंदर की बात सुनकर खरगोश बोला, खरगोश, हाथी भाई, मेरा दोस्त बंदर झूठ बोल रहा है। उसे ज्यादा पानी पीना पड़ेगा, वह बहुत प्यासा है। इसलिए मैं उसे कह रहा हूँ कि तुम यह पानी पी लो। दोनों की दोस्ती देखकर हाथी मुस्कुराया और बोला, एक काम करो, तुम दोनों इस पानी को आधा आधा बांट लो और दोनों ये पानी पी लो। बंदर और खरगोश को हाथी का विचार बहुत पसंद आया। दोनों ने तुरंत पानी आधा आधा बांट लिया और पी लिया। तो ये कहानी की सीख, दोस्तों, हमें अपने दोस्त का ज्यादा ख्याल रखना चाहिए। कभी भी कोई भी मुसीबत क्यों ना हो, हमें अपने दोस्त का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए।